क्या पुरुष महिलाओं से ज्यादा खर्राटे लेते हैं? इसका जवाब एक खाली जगह के बारे में है जो गले के अंदर होती है। इसे ओरोफैरिंक्स कहते हैं और यह जीभ के पीछे स्थित होता है। नींद के दौरान आपकी जीभ इस जगह में आराम की स्थिति में जा सकती है और खर्राटों का कारण बन सकती है। चूंकि पुरुषों में यह जगह महिलाओं की तुलना में बड़ी होती है, कुछ शोधकर्ताओं का मानना है कि इसकी वजह से पुरुष ज्यादा खर्राटे लेते हैं। हालांकि अन्य कारण जैसे नाक का बंद होना भी खर्राटों का कारण बन सकता है।